Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV. کینیڈا میں انتخابات جگمیت سنگھ سب سے بڑے مباحثے کے فاتح قرار کینیڈا میں بڑی ڈکیتیوں میں ملوث 6 افراد کو 63 الزامات کا سامنا ٹورنٹو میں سیرین ریسٹورانٹ کو ملنے والی دھمکیوں کے حوالے سے تحقیقات کینیڈا بھر میں جمعے کو ایڈوانس پولنگ کا آغاز ہوگا امریکی ریاست کیلیفورنیا میں لاکھوں لوگ بجلی سے محروم ہیڈ لائنز آپ نے جانی خبروں کی تفصیل شامل کریں گے اس شارٹ بریک کے بعد ووٹ فار پیپلز پارٹی آف کینیڈا برنگ پراسپیرٹی اینڈ فریڈم وی بلیو ان یونٹی ان ڈائیورسٹی ٹیک آنرشپ آف کینیڈا فار شیئرڈ ویلیوز اینڈ ڈریمز وی آر فار گیونگ امیگرینٹس دا بیسٹ چانس ٹو سکسیڈ ان کینیڈا آئی ایم طاہر گورا آنر ٹو ریپرزینٹ مسز ساگا مالٹن رائڈنگ for October 21st federal elections. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you, as a voter, keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes, and fight political correctness. It's time for a change. On Election Day, try something new. Find out more at peoplespartyofcanada.ca. ٹویٹر کے مطابق کینیڈا میں انتخابات کے سلسلے میں ہونے والے سب سے بڑے مباحثے میں جگمیت فاتح رہے ان کے حوالے سے کی جانے والی مینشنز مثبت جذبات میں مباحثے کے دوران مسلسل اضافہ دیکھنے میں آیا مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں کینیڈا میں انگریزی زبان کے مباحثے کے بعد سے عوام کی جانب سے دلچسپی اور بڑھ گئی ہے ایپسوس پولیٹیکل ایٹلس ڈیبیٹ ڈیش بورڈ کے مطابق ایک آن لائن ٹول جو ٹویٹر کے حجم اور صارفین کے جذبات کی پیمائش کرتا ہے کینیڈینز مباحثے کے دوران آن لائن سرگرم عمل تھے اس دوران صارفین کی جانب سے مینشنز تقریباً 60 سے بڑھ کر 300 تک پہنچ گئے ٹویٹر کے مطابق ڈیبیٹ میں جگمیت سنگھ فاتح رہے ان کے حوالے سے کئی کی جانے والی مینشنز مثبت جذبات میں مباحثے کے دوران مسلسل اضافہ دیکھنے میں آیا اگرچہ کنزرویٹو پارٹی کے رہنما اینڈریو شیئر اور لبرل پارٹی کے رہنما جسٹن ٹروڈو مجموعی طور پر سب سے زیادہ توجہ رکھتے تھے لیکن پیپلز پارٹی کے رہنما میکسم برنیئر نے بھی بحث کے دوران مختلف اوقات میں اپنی نمایاں جگہ بنانے میں کامیاب رہے جبکہ ان کے حوالے سے جذبات غیر جانبدار دیکھنے میں آئے گرین پارٹی کے میں اور بلوک کیوبیکو کے ای فونسوا بلانچے نے سب سے کم صارفین کی توجہ حاصل کی یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ صارفین کی توجہ اور جذبات دو الگ الگ چیزیں ہیں جذبات کے حوالے سے ریٹنگ 50 سے کم ہو تو منفی جبکہ 50 سے زیادہ ہو تو مثبت سمجھی جاتی ہے اس دوران لبرل پارٹی کے رہنما جسٹن ٹروڈو کے جذبات کے حوالے سے ریٹنگ 25 سے گھٹ کر 46 ہو گئی ہے جبکہ اسی طرح شیئر بھی 48 سے 42 پر پہنچ گئے ہیں جبکہ ٹروڈو کو ان کے مخالفین کی جانب سے تنقید کا نشانہ بنایا گیا تب ان کی ریٹنگ میں کمی دیکھنے میں آئی جبکہ سنگھ 62 سے 68 پر پہنچ گئے جو کہ سب سے اونچی ریٹنگ تھی
अफसोस पोल के मुताबिक तवानाई माहौलियात रहन सहन के अखराजात जैसे मसाइल कैनेडियंस की तरजीह रहे जबकि उनके बाद मुकामी अफराद और क्यूबिक का सेक्युलरिज्म बिल भी तवज्जो का मरकज बना रहा। वाज़ेह रहे कि अफसोस दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मार्केट रिसर्च कंपनी है जो 90 मार्केटों में मौजूद है और 18,000 से ज्यादा अफराद को रोजगार फराहम करती है। इंतहाई मुनाफा बख्श डकैती की वारदातों के सिलसिले में 75 साल शख्स समेत 6 अफराद को 63 इल्जाम का सामना है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। इंतहाई मुनाफा बख्श डकैती की वारदातों के सिलसिले में 75 साल शख्स समेत 6 अफराद को 63 इल्जाम का सामना है। पील रीजन पुलिस का कहना है कि अफराद मार्च 2019 में डकैती के जिम्मेदार थे जिसमें ब्राम्पटन में $7 मिलियन मालियत के आला इलेक्ट्रॉनिक सामान से भरा हुआ एक डिलीवरी ट्रक चोरी हो गया था। पुलिस का कहना है कि इसी मुश्तबा अफराद में से कुछ ने फिर 28 जुलाई को स्टेलिसन एवेन्यू और विंस्टन चर्चिल बॉलीवुड के इलाके में एक और कार्गो डकैती की कोशिश की। गन पॉइंट पर की जाने वाली डकैती की कोशिश के दौरान सिक्योरिटी गार्ड पर हमला किया गया। मुश्तबा अफराद को शक हुआ कि सिक्योरिटी कैमरों के जरिए रिकॉर्डिंग हो रही है, वो वहाँ से फरार हो गए। इस वाक़े के तकरीबन एक महीने बाद अगस्त में मर्दों का एक ही ग्रुप मिसिसोगा में एक ट्रक यार्ड में दाखिल हुआ और 3 ट्रक चोरी कर लिए। इसी रात के आखिर में पुलिस ने 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया जब वो एक और चोरी के लिए जा रहे थे। तफ्तीशकारों का ख्याल है कि यही अफराद इसी तरह की दीगर डकैतियों के जिम्मेदार भी हो सकते हैं। टोरंटो से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, टोरंटो पुलिस मुकामी सीरियन रेस्टोरेंट को मिलने वाली धमकियों के हवाले से तहकीकात कर रही है जिन्हें मुबैना तौर पर एक सियासी एहतजाज में अपने बेटे की मौजूदगी के बाद शदीद नफरत का सामना करना पड़ रहा है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। टोरंटो पुलिस मुकामी सीरियन रेस्टोरेंट को मिलने वाली धमकियों के हवाले से तहकीकात कर रही है जिन्हें मुबैना तौर पर एक सियासी एहतजाज में अपने बेटे की मौजूदगी के बाद शदीद नफरत का सामना करना पड़ रहा है। पुलिस का कहना है कि हम इस मसले को काफ़ी संजीदगी से देख रहे हैं और मस्कूरा खानदान के शुक्रगुजार हैं जो रिपोर्ट बनाने में हमारे साथ ताउन कर रहा है। कॉन्स्टेबल रोब रेड ने बताया कि इस मामले में 14 डिवीज़न के फौजदारी तफ्तीशी ब्यूरो और शहर के हेड क्राइम डिवीज़न की इंटेलिजेंस को शामिल किया गया है। अलसूफी खानदान ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी कि नफरत अंगेज पैगामात और कत्ल की धमकियों की वजह से वो अपने रेस्टोरेंट को बंद कर रहे हैं जिसे न सिर्फ मुकामी बल्कि आलमी सतह पर भी खूब पजीराई मिली थी। लेकिन जब 29 सितंबर को अलसूफी के एक बेटे अलाह ने हैमिल्टन के फंड रेजर में शिरकत की तो चेहरे का मास्क पहने हुए एक नई कहानी का नक्शा सामने आया। वायरल होने वाली एक वीडियो में दिखाया गया है कि ग्रुप बूढ़ी औरत को मोहक कॉलेज के पास वॉकर के इस्तेमाल करने से रोक रहा है और नाजी नारे लगा रहा है। इस मामले की हैमिल्टन पुलिस तहकीकात कर रही है। कैनेडियंस जिन्होंने पहले ही फैसला कर लिया है कि उन्हें वफाकी इंतखाबात में किसको वोट देना है वो इस सिलसिले में थैंक्स गिविंग वीकेंड के मौके पर आगाज कर सकते हैं। उसी जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियंस जिन्होंने पहले ही फैसला कर लिया है कि उन्हें वफाकी इंतखाबात में किसको वोट देना है वो इस सिलसिले में थैंक्स गिविन वीकेंड के मौके पर आगाज कर सकते हैं। वोटर सही पोलिंग स्टेशन के हवाले से जानने के लिए इलेक्शन कैनेडा की वेबसाइट या टेलीफोन नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। जगह के हवाले से 28 मिलियन कैनेडियंस को भेजे गए शिनाख्ती कार्ड पर भी दर्ज किए गए हैं। राय हिंदगान को शनाख्त दिखाना होगी जिसमें घर का पता जैसे ड्राइव लाइसेंस शामिल हो। चीफ इलेक्टोरियल ऑफिसर स्टीफल पेराल्ट का कहना है कि गुज़िश्ता इंतखाबात में वोटर्स ने एडवांस पोलिंग में पहले की निस्बत ज्यादा वोट कास्ट किए थे। एडवांस पोल ज्यादा घंटों के लिए खुले रहेंगे और कनाडा के शहरियों की बेहतर खिदमात के लिए मजीद एडवांस पोलिंग स्टेशन मौजूद होंगे। राय हिंदगान 15 अक्टूबर को शाम 6 बजे तक किसी भी इलेक्शन कैनेडा ऑफिस में वोट डाल सकते हैं जबकि ये डेडलाइन ईमेल के जरिए वोट रजिस्टर कराने के लिए भी है। वाज़ेह रहे कि 21 अक्टूबर को कनाडा में वफाकी इंतखाबात होने जा रहे हैं। एक पहले से तयशुदा बिजली की बंदिश के प्रोग्राम के मुताबिक शुमाली कैलिफोर्निया में लाखों लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है जबकि तेज हवाओं और खुश्क मौसम के पेश नज़र रियासत में जंगल की आग का अलर्ट भी जारी किया गया है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। एक पहले से तयशुदा बिजली की बंदिश के प्रोग्राम के मुताबिक शिमाली कैलिफोर्निया में लाखों लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है जबकि तेज़ हवाओं और खुश्क मौसम के पेश नज़र रियासत में जंगल की आग का अलर्ट भी जारी किया गया है।
रियासत की सबसे बड़ी कंपनी पैसिफिक गैस एंड इलेक्ट्रिक का कहना है कि उन्होंने 5 लाख के करीब घरों के बिजली मुनकता की है, जबकि दूसरे मरहले में सैन फ्रांसिस्को बे एरिया के आसपास की पहाड़ियों में 2.5 लाख लोगों के बिजली से महरूम होने का कहा गया था, तहम उसमें ताखिर हो गई। कंपनी के तर्जुमान जेफ स्मिथ का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल में मौसम की सूरत हाल पर इंसार किया जा सकता है, जबकि उनकी जानिब से मजीद ब्लैकआउट के हवाले से कोई मालूमात फराहम नहीं की गई। PG&E की जानिब से कहा गया है कि लाखों लोगों को बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ सकता है, जबकि एक अपार्टमेंट को एक कस्टमर के तौर पर समझा जाता है, जबकि ब्लैकआउट के 2 मरहले मुकम्मल हो जाएंगे तो एक अंदाजे के मुताबिक 2.5 मिलियन के करीब लोग बिजली से महरूम होंगे। इसी के साथ ही टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी। डेली कनेडियन न्यूज बुलेटिन इन हिंदी एंड उर्दू ओनली एट टैक टीवी।